कौन सुनेगा किसको सुनाए, इसलिए चुप रहते हैं। हाय गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग धर्मवीर यूके। गर्मियाँ मतलब शुरू हो गई आनी अब और सर्दियों का मौसम चला गया। वेलकम समर्स। तो वेलकम कैसे करेंगे? वेलकम तो यार किससे करते हैं? आइसक्रीम, ठंडी चीज़ें, इनसे वेलकम करते हैं। गर्मी का वेलकमिंग, जस्ट चिल। आज कुछ स्पेशल करते हैं यार। आयुष को बुलाता हूँ, पूछता हूँ उससे क्या करें आज स्पेशल। कुछ समर का मंगवाना है, लेके आजा। मार्केट जाएगा और जा लूंगा। चल ठीक है। लाना क्या है? अरे रुक तो जा, आज यार कुछ स्पेशल बनाते हैं। ठीक है, क्या बनाए बताओ। खाएगा? हाँ, चिकन टिक्का क्या बना रहे हो बताओ। आज बनाते हैं, क्या बनाए तू बता। हांडी चिकन बना लो, बढ़िया। यार यार देखो, मैं कभी बनाया नहीं है, लेकिन पता है मेरे को, बना दूंगा। हाँ, ये मिट्टी का इसमें बनाना या कौन से बनता है? और उसमें अरे हमारे पास पीतल का बर्तन पड़ा है ना। पीतल में ही बनता है, पीतल में बना। ढूंढना पड़ेगा, लेकिन वो है कहाँ? हाँ तो कोई नहीं, ढूंढो जब तक निकल लाता हूँ। तेरे को लग रहा है बक्से में, बड़े वाले बक्से में रखा है मम्मी ने। हाँ ठीक है, वहाँ पे मेरा सामान ढूंढे आपकी दादी के चक्कू। चल ओए चक्कू रुक जा, चुपचाप देखना पड़ेगा, नहीं तो मम्मी हल्ला करेगी। हाँ, मैं तेरे को पैसे देता हूँ और फिर वो ढूंढते हैं। अभी किसने रखा है यहाँ पे? तेरे काम होंगे आयुष, उल्टे काम मेरे नहीं है। ये देख, किसी के लग जाए ये तो कहीं पैर कट जाएगा। तो आयुष ने निकाल ली अपनी KTM और मेरी भाई भूसा पीछे खड़ी है। क्या बोलते हैं? भाई भूसा। चल भाई, बाय बाय, जल्दी आ फटाफट, मैं करता हूँ तैयारी। दादा भी आ गए, बैठ गए। पापा चाय बनाऊँ? चाय चलो भाई, चाय बनाने की ड्यूटी तो मेरी है। अदरक, आयुष भी आ गया। चलो भाई, सामान आ गया, चाय बन रही है। धनिया वनिया तो शायद पड़ा हुआ है। पापा मेरी साइकिल रख दो अंदर। एक मिनट रुक यार, मैं वो तो देख लूँ। धनिया वनिया पड़ा है, मैं मंगाना भूल गया। मैं नहीं जाऊंगा। चल है, धनिया है, हरी मिर्च है, टमाटर है, प्याज, हरी मिर्च है, बटर, प्याज, अनियन अनियन अनियन। ओ कल ही तो लाए थे यार, बहुत है अनियन तो। पापा चाय, चाय। ओह मेरी चाय गिर गई। आयुष चाय पिएगा? तू पिएगा चाय? मैं बच्चा नहीं, मैं हूँ चीता। आयुष भाई चाय नहीं पीता। ओह माय गॉड, बच्चे देख रहे हो आजकल बड़े तेज हो रहे हैं। बड़ा डायलॉग मारने लगा तू। मम्मी को तो दिया चाय हैं? मम्मी को तो दिया। दिखाओ दिखाओ। ले मम्मी को दे जा। चलो गाइस, मम्मी को चाय देने चलते हैं। थोड़ी सी मैं पी लेता हूँ। लो मम्मी, चाय पी लो। दे दो मम्मी को चाय। ठीक है, फिर चाय दे दी, मतलब खिला पते कर लिया। देख रहे हो गाइस, इन्हें मुझे भी दो ना कुछ खाने के लिए। ये लो, मट्टी दे दो। मट्टी खाओ। पूरा डब्बा लेके बैठ गया। देखिए देखिए, सारा खा जाता है। हाँ, ऐसे खाता है जैसे खाना खा रहा हो। डाइट तो ये इनकी। हाँ देख, पर्दा बंद कर दिया। खा ले बेटा, खा ले चुपचाप। अच्छा, रखने जा रहे हैं। अबे हट तो। मैंने कब कहा? चल अब तू प्याज काटना शुरू कर। मैंने प्याज काट देगा? हाँ काट दूँ। पता नहीं कैसे काटने हैं। रहने दे, तेरे बस की नहीं है, मैं खुद काट लूँगा। तो वीडियो के चक्कर में तो वो कर लिया। हाँ, चक्कर में कम से कम मेरे को 1.5 घंटा लगेगा बनाने में। टाइम नहीं है हमारे पास। पापा जा रहे हैं दूध लेने। तो गाइस, अब हम जा रहे हैं हांडी ढूंढने के लिए। क्या क्या सामान रखा हो यहाँ पे? ये सब उठाना पड़ेगा। ये सामान डालता हूँ पहले। डाल रहे हो? अरे वो हांडी थी ना पीतल की हमारे पास एक। कहाँ पे रखी थी यार हांडी? अरे तांबे का इसमें पानी भर के रखा करो, पानी पीने का सही होता है वो। अरे तांबे में पानी भरो, उसमें पियो। रात को गर्मी आ गई ना, भर के रख दो उसको। हाँ बाबा, निकाल लो। ये रहा देख, पुराना जमाने में सोना दुकाते थे ना। सोना। अरे हांडी कहाँ है यार? पीतल की थी वो, याद है तेरे को? मुझे मालूम है, छोटी सी। वहां तो नहीं, ऊपर टांड में। ओए मिल गई। यहाँ कुछ आ रखी है, बता। ये भाई पीतल की हांडी, पुराने जमाने की। थक गया यार इसको ढूंढने में। गंदी हो रही है, धोनी पड़ेगी। धोता हूँ इसको, चल। सामान तैयार कर लिया मैंने। टमाटर, प्याज,
लहसुन, धनिया, हरी मिर्च, थोड़ा सा बटर, और ये अपनी हांडी पीतल की है, और ये अपना मेन कोर्स। हाँ, थोड़े से खड़े मसाले भी तो लेने हैं। ये अपने खड़े मसाले सारे हैं इसमें, लौंग, काली मिर्च, दालचीनी, मोटी इलायची, छोटी इलायची नहीं है यार, चल कोई नहीं, सरसों का तेल। चलो भाई लेट्स शूट। हाँ, अपना हथियार तो भूल ही गए। चलो कटिंग तैयार करते हैं। प्याज कट गए, टमाटर कट गए, धनिया चलो बाद में काट लेंगे। इसका पेस्ट बना लेता हूँ। अदरक, लहसुन, और क्या है, हरी मिर्च, अदरक मतलब जिंजर गार्लिक पेस्ट। चलो भाई हेलीकॉप्टर स्टार्ट करूँ। चलो भाई गैस जला लेते हैं। गैस जल गई, थोड़ा ऑयल, सरसों का तेल यूज करते हैं ना, सरसों के तेल में अच्छा बनता है अंडी चिकन। अब तेल को गर्म होने देता हूँ। चलो भाई तेल हो गया गर्म, थोड़ा हिला देते हैं। बोलते हैं थोड़े खड़े मसाले, दालचीनी डाल देता हूँ, है ना, मोटी इलायची, इलायची कूटनी पड़ेगी, मोटी इलायची। अब हांडी में तो तेल कैसा हो गया, अजीब सा कलर दिख रहा है इसमें तो। काली मिर्च, लौंग इसके बाद में डालेंगे। चलो प्याज डाल देता हूँ। जब तक ये गरम मतलब प्याज होते हैं तब तक काली मिर्च, लौंग कूट लेता हूँ मैं। कूट के डालना पड़ेगा ना ये। अरे एक चीज़ तो भूल गया, साबुत लहसुन। वैसे लहसुन अदरक का पेस्ट अलग से बना रखा है, लेकिन ये कली डाल दो ना पूरी पूरी, मतलब तो उसका थोड़ा सा फ्लेवर आ जाता है। चलो देखते हैं यार इसमें होगा। डालेंगे लहसुन अदरक मिर्च का, हरी मिर्च का पेस्ट। अब डालेंगे इसमें टमाटर। टमाटर कम डाल रहा हूँ क्योंकि दही में भी इसको भूनना पड़ेगा ना। मसाला डाल देता हूँ, नमक, हल्दी, धनिया, गरम मसाला, इससे कलर अच्छा आता है। मिक्स कर लेते हैं, मिक्स इट वेल। तो पानी डालना पड़ेगा हल्का सा, लेकिन आपको भी जल रहा है थोड़ा सा, चिपक रहा है तो हल्का पानी डाल दो, अब नहीं चिपकेगा ये। मसाला देख रहे हो गाइस, चकाचक फिट है ना, शोर बहुत करता हूँ मैं। अब डालते हैं चिकन, इसको मिला देते हैं मसालों में। गढ़वाली में क्या बोलते हैं, खरोल दो, इसको खरोल देते हैं अच्छे से। गढ़वाली है मतलब हमारी लैंग्वेज, मातृभाषा। हमारी मैडम तो चिकन खाती नहीं है, तो बर्तन भी हमें ही मांजने पड़ते हैं। चिकन थोड़ा सा इसको खरोल लेता हूँ, चिपक ना जाए। चेक करते हैं क्या रह गया, सही हो रहा है, थोड़ा खरोलना पड़ेगा। और इसको काली मिर्च और ये तो भूल गए, अब इसमें डाल देते हैं, मिक्स कर लेते हैं। तो खुशबू तो अच्छी आ रही है। थोड़ा सा डाल दिया, जो बचा हुआ था ना चिकन मसाला वो डाल दिया। अब डालते हैं दही। अरे यार ये दही वैसे मंगाई थी, उससे ले आया पैकेट वाली। टमाटर कम डाले ना मैंने, इसलिए दही डाल देता हूँ। सही देते हैं, मतलब मिक्स कर देते हैं। पीछे से आयुष लगा दिए गढ़वाली गाने, लूण रोटू खोलू पहाड़ में बसी झूलू। लूण रोटी खोलू पहाड़ में बसी झूलू, लूण रोटा खोलू पहाड़ में बसी झूलू। नाचते नाचते खाना एंजॉय भी होना चाहिए थोड़ा सा। चेक करते
अभी तो थोड़ी, अभी तक आँच धीमी थी, तेज आँच में ना इसको जो मतलब पानी वानी कुछ होगा ना वो सब उड़ जाएगा। ठीक, अब इसमें थोड़ा पानी मिलाता हूँ ग्रेवी के लिए ना, चेक करके। अब डालते हैं इसमें थोड़ा सा हल्का सा बटर। चलो चिकन तैयार हो गया, बंद करते हैं इस गैस को। अब इसमें हरा धनिया, पहले मैंने डंठल डाल थे, सही कह रहे हो यार। अब इसमें हरा धनिया डाल देते हैं। ये हांडी चिकन बन के तैयार हो गया। चूल्हे में बनाते ना तो इसका नाम होता देसी गढ़वाली देसी हांडी चिकन। लो जी, हमारा तैयार हो गया हमारा हांडी चिकन।